क्या आपको पता है सायरन में हमेशा ब्लू और रेड लाइट ही क्यों होती है? चलिए जानते हैं। सायरन जो है वो इमरजेंसी यानी आपातकालीन स्थिति को दर्शाता है और ब्लू लाइट सबसे अलग दिखाई देती है जो सभी ड्राइवरों को अलर्ट कर देती है। और दूसरा रीज़न ये है, रेड लाइट दिन के टाइम जल्दी दिखाई देती है जबकि ब्लू लाइट रात के टाइम जल्दी दिखाई देती है, इसीलिए सभी सायरन में ब्लू और रेड लाइट ही होती है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए।